पिछले 27 दिनों में मध्य प्रदेश और राजस्थान में 20 से अधिक बच्चों की मौत हो गई। अब बच्चे तो मरते ही रहते हैं, बड़े बड़े देशों में छोटी छोटी घटनाएं होती रहती हैं। इन मासूमों की उम्र 2 साल से भी कम थी। उन्होंने खांसी की दवा पी, दरअसल उस दवा में जहर था। पर बीजेपी की सरकार ये मानने को तैयार ही नहीं है। जब जांच हुई तो पता चला डाईएथिलाइन ग्लाइकोल, जो दवा को मीठा और चिपचिपा बनाता है, जिसकी मात्रा 0.1% से अधिक नहीं होनी चाहिए थी, वो 48% निकलता है। दरअसल ये जो डाईएथिलीन ग्लाइकोल होता है, उसका उपयोग पेंट बनाने में किया जाता है। और इन नेताओं की बेफर्मी देखिए। एमपी के स्वास्थ्य मंत्री जी कह रहे हैं कि दवाई में कोई गड़बड़ी नहीं थी, और राजस्थान के मंत्री जी तो एक कदम आगे हैं। उनका कहना है कि माँ बाप की गलती से बच्चों की मौत हुई है। तो मेरा ये सवाल है, दवाई को चेक करने की जिम्मेदारी किसकी है, डॉक्टर की या माँ बाप की? अगर ऐसा है तो इस ड्रग कंट्रोल डिपार्टमेंट को बंद कर दो। क्यों हमारा पैसा इन मूर्खों में बर्बाद कर रहे हो? आपको इन बिना पढ़े लिखे अंगूठे टेक मंत्रियों के बारे में क्या कहना है? आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। जय हिंद।